दिन की शुरुआत हो गई योगा के साथ। ये मेरे खीरे भी बड़े हो गए और अब थोड़ा ताज़ा ताज़ा पुदीना इसकी बनवाऊंगा चटनी। दूध लेके आया और नहा धो के हुआ रेडी। ये आ गया मेरा नाश्ता और अब मैं आपको लेके चलता हूँ अपनी गौशाला। कितनी प्यारी पहाड़ियाँ हैं ना, मज़ा आ जाता है यहाँ पे। ये देखो सारी गऊ माता कितनी खुश है, एकदम मस्त। और ये इनके छोटे छोटे बच्चे। ये मेरा पीपल का पेड़ है, 10 साल का हो गया ये पूरा। ये देखो रंगा बिल्ला, देखो कितने मासूम बनने की एक्टिंग कर रहे हैं। इन पहाड़ों की खुली हवा में तो आनंद सा आ जाता है यार। भेलपुरी कौन कौन खाएगा। राधे राधे सभी को।